हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आप सब लोग कैसे हो? आशा करती हूँ आप सब लोग अच्छे हैं। मैं भी अच्छी हूँ। तो मैं फिर एक वीडियो में ले आई, वो है स्नीजिंग चैलेंज वीडियो। ओके फ्रेंड्स, तो आप सब लोग देखते रहिए। अच्छा लगे तो सपोर्ट कीजिए। ओके, तो मैं स्टार्ट करती हूँ। देखती हूँ पढ़ूंगी कि नहीं। ओके, तो मैं इस साड़ी की आंचल में एक कोट है, इसी में मैं स्नीजिंग वीडियो करूँगी। तो स्टार्ट करती हूँ। आँख में पानी निकल आ गई। इस नाक में करती हूँ। नहीं हुआ। नहीं हुआ। रुको, साड़ी में नहीं हुआ स्नीजिंग। तो ये देसलाई काठी है ना, मैचिस की बॉक्स से मैं ले आई एक काठी। तो देखती हूँ। कंटिन्यू देती हूँ, लेकिन स्नीजिंग नहीं हुआ। देखिए आँख में पानी आ गया। वन हुआ। 2 हुआ। इस नाक में हो गया। थ्री हुआ। थ्री हुआ। आँख में पानी आ गया।
इस नाक में होता नहीं है। फोर फोर। फोर फाइव करके चलूंगी। ओके, देखते हैं फाइव होता कि नहीं। हो गया, फाइव हो गया। फाइव स्नीजिंग हो गया। तो आप लोगों के लिए मैं स्नीजिंग वीडियो किया। सिक्स हुआ। ये ऑटोमेटिक हो गया। तो कैसा लगा वीडियो आप सब लोग बोलिए। अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए एंड कमेंट कीजिए। लाइक तो बनता है, हैं? तो आप सब लोग अच्छे रहे, खुश रहे। ऑल द बेस्ट फ्रेंड। आज यहीं पे रखती हूँ। नेक्स्ट कोई वीडियो में ज़रूर देखना देखा होगा आप लोगों आपके साथ। तो बाय बाय बाय।